अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। आज की वीडियो जो है ना वो मैं लेके आई हूँ बॉडी स्क्रब, होममेड बॉडी स्क्रब। जो आप बाज़ार से खरीदते हैं वो तो आपको बहुत ही महंगे मिलेंगे, 1000, 15, 2000 से नीचे नहीं है। वही सिंपल घर में किचन में जो चीज़ें हम आमतौर पे डेली यूज़ करते हैं वो आप लेकर तो यहाँ पे बॉडी स्क्रब बना सकते हैं। मैंने इसकी वीडियो पहले भी एक दफ़ा डाली थी, जो मेरे पुराने सब्सक्राइबर हैं उनको शायद पता हो। तो मैंने कहा मैं अभी भी मैंने ये बना के रखा था अपने लिए, तो मैंने कहा मैं इसकी वीडियो भी शेयर करती हूँ। आप ये चीनी आपको नज़र आ रही है, ये बहुत बड़े पार्टिकल्स हैं इसके अंदर, और तो आप इसको ना ग्राइंड कर सकते हैं, ठीक है। और इसके अंदर मैंने डाला है कॉफ़ी, शहद, मेरे पास संदल पाउडर पड़ा हुआ था, मैंने वो ऐड किया है। इसके अंदर आपके पास अगर बॉडी लोशन हो, बॉडी वॉश हो तो वो आप ऐड कर सकते हैं। नहीं तो जो साबुन हमारे घर में थोड़ा बच जाता है ना, छोटे छोटे पीसेस जो लास्ट में बच जाते हैं, उसी को आप क्रश करके तो इसके अंदर ऐड कर सकते हैं, ठीक है। और मेरे पास थोड़ा सा फेस वॉश पड़ा था, मैंने वो ऐड किया। मतलब जनरली आपको बता रही जो मैंने चीज़ें इसके अंदर डाली थी वो। और मैंने इसके अंदर ऐड किया था ऑलिव ऑयल। अगर आपके पास है तो ऐड कर लें, नहीं है तो कोई इशू नहीं है, ठीक है। और आप इसके अंदर ग्लिसरीन भी ऐड कर सकते हैं। जो घर में चीज़ें आपके पास मौजूद हैं वो इसके अंदर आप ऐड कर सकते हैं, ठीक है। और आपका बहुत अच्छा जो है ना वो बॉडी स्क्रब बन जाता है। तो आप इसको बना के रखें, वीक में आपने 2 दफ़ा इसको यूज़ करना है। और इसकी स्मेल बहुत मज़े की है। अगर आप कोई इसके अंदर एसेंशियल ऑयल वगैरह डालना चाहते हैं, आपको जब खुशबू बहुत पसंद है वो आप डालना चाहते हैं तो वो भी आप डाल सकते हैं। होप सो वीडियो आपको पसंद आएगी। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। अच्छी लगे तो ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।